नमस्कार मु डॉक्टर अजित मोर यूट्यूब चैनल क्योर द अनक्योरेबल डॉक्टर अजित को आपण मानकु स्वागत करुच्ची। आपण माने एही चैनल को सब्सक्राइब करंतु एवं सांग मानक सहित शेयर करंतु। एथिरे होमियोपैथी विषय रे मूल्यवान विषय वस्तु सबू कहा जाइछि। एहाको देखि आपण माने कठिन रु कठिन जटिल रोग गुड़िक केमितिका सहजरे होमियोपैथी औषध द्वारा उपकृत पाई परिवे ताहा देखंतु एवं मते डायरेक्ट देखा करि परिवे बालेश्वर बस स्टैंड निकटस्थ क्लिनिक रे। एवं जो माने दूर रे अछंती से माने ऑनलाइन माध्यम रे औषध नहीं परिवे। निम्न रे जोगाजोग करिया पई नंबर दिया जाइछि। एबे शीत दिन चलछि तेणु प्राय बहु लोकंकु ठंडा काश लागि रहउछि एवं ताहा शीघ्र छाडु नाही। आउ सेति सहित ज्वर मध्य होउछि। ज्वर जदिया मेडिसिन खाइबा परे शीघ्र उपशम होउछि किंतु काश बहु दिन पर्यंत लागि रहउछि। तेणु आपण माने एही शीत दिन पई केतगुडी होमियोपैथी औषध को डाक्तर को परामर्श रे ग्रहण करिवे। ता द्वारा आपण माने शीघ्र एही ठंडा काशरु उपकार पाई परिवे। जेउ काश सुखिला एवं बारंबार काश होता है, तंटी पावर खसखस करता है, से काश पई आपण माने ब्राइनिया 30 एक ठोपा लेखा दिन को 3 थर ले परिवे। एवं जो काश घड़घड़ होई तंटी भितर साँ साँ करता है से आपण माने एंटीमिटाक्ट 30 सेमती दिन को 3 थर एक ठोपा लेखा ले परिवे। राति रे जदि संध्या टाइम रे नाक बुझी जाउथाय बारंबार तेबे नक्समिका 30 दिन को 3 थर एक ठोपा लेखा पानी रे मिसई खाद्य पूर्वरु खाइबे। एवं जहार काश राति 2टारू 4टा मध्य रे होता है ता द्वारा तार निद भांगी जाई थाए से काश रे कालिकार 30 दिन को 3 थर सेमतिका खाइबे। बहुत शीघ्र सेथरु उपकृत पाई परिवे। एवं जो मानकर घड़घड़ होई काश होता है सेतिरे शंभुकस नायग्रा 30 पल्सेटिला 30 जो थिरे बहल सिगाणी हलदिया होता है बहुत उपकार दे थाए। ता सहित आहुरी बहुत गुड़ी औषध अच्छी से गुड़िक होची स्पंजिया 30 कालिकार 30 असीमम क्यू जस्टिसिया क्यू एगुड़िक असीमम क्यू तुलसी पत्र तैयारी एवं जस्टिसिया क्यू बासक पत्र तैयारी होता है। एगुड़िक आपण माने औषध माध्यम रे दिन को 10 ठोपा 3 थर खाइले बहुत शीघ्र मध्य आराम पाई परिवे। ता सहित आ गोटे बहुत उपकारी मेडिसिन अच्छी जेटा इपिका क्यू सेथिरे जदि पेशेंट कासी कासी बांती कर दो थाए तेबे इपिका क्यू 10 ठोपा लेखा दिन को 3 थर बहुत उपादेय अटे। जो मानकर काश बहुत सबू मेडिसिन खाइबा परे उपकार पाई पारु नाहंती, किए कहूची मोर ईसनफुलिया अच्छी, किए कहूची श्वास अच्छी, जीवन सारा भल हम नहीं, से सब पेशेंट मते आसी मो क्लिनिक रे देखा करंतु। आपण माने नियमित औषध खांतु, देखिए धीरे धीरे से सबू रोग गुड़िक बहुत सहजरे आपण मानक पाखरु दूरे जीवो। निम्न रे दिया जाइथिबा नंबर रे जोगाजोग करिया पई अनुरोध।